क्या आप जानते हैं कि 1997 में गहरे समंदर से एक ऐसी आवाज आई जिसने वैज्ञानिकों को चौंका दिया। इसे द ब्लूप कहा गया और आज तक कोई नहीं जान पाया कि यह आवाज किसकी थी। यह आवाज NOAA यानी नेशनल ओशियनिक एंड एटमॉस्फेरिक एडमिनिस्ट्रेशन के हाइड्रोफोन द्वारा रिकॉर्ड की गई। ये इतनी जोरदार थी कि इसे हजारों किलोमीटर दूर तक सुना गया। कुछ वैज्ञानिकों का मानना था कि यह आवाज किसी बड़े जानवर की हो सकती है, लेकिन सवाल यह है, क्या इतना बड़ा जानवर आज भी समंदर में मौजूद है? कुछ लोगों का मानना है कि यह आवाज गहरे समंदर में बर्फ के टूटने से आई थी, लेकिन कोई पक्के तौर पर नहीं कह सकता। आज भी द ब्लूप एक रहस्य बना हुआ है। क्या ये किसी विशाल समुद्री जीव की आवाज थी या फिर किसी और दुनिया से कोई संकेत? गहरे समंदर के रहस्य हमें यह सिखाते हैं कि हमारी पृथ्वी कितनी अनजानी और अद्भुत है। तो क्या आप जानते हैं अगली रहस्यमयी आवाज कब सुनी जाएगी?